बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जनाब, जिन दोस्तों को गर्मी में शदीद किस्म की खांसी शुरू हो जाती है और फिर नज़ला ज़ुकाम शदीद तेज़ होता है और नाक से रतूबात बहती हैं, बहुत तेज़ शदीद किस्म का पानी बहना शुरू हो जाता है, उन तमाम ख़वातीन हज़रात के लिए होम्योपैथिक की एक मेडिसिन, बहुत इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसका नाम है ओसीमियम सैंक्टम। बहुत ही इफ़ादियत की अमल मेडिसिन। इसको आपने मदर टीचर फार्म में लेना है और अपने करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह आपको फ़ौरी तौर पर रिलीफ मिलेगा, आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी ठीक हो जाएगा और आप कुछ ही दिनों में बिल्कुल हशाश बशाश हो जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अल्लाह ताला हम सब का आमीन नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।